तो हेलो गैस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो गैस, आज का टॉपिक का वीडियो होने वाला है कि हम लोग अपना मन पसंदीदा कोई भी सॉन्ग या कोई भी साउंड को, जैसे कि हम लोग रिंगटोन लगाना चाहते हैं, तो वो वाला साउंड और वही वाला सॉन्ग को हम लोग रिंगटोन कैसे लगाएंगे। तो आज उसी टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो अगर आप लोग इस चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को करना सब्सक्राइब, और बगल में जो नोटिफिकेशन है उसको भी ऑल पर सेट कर देना, ताकि मैं इसी तरीके का प्रॉब्लम सॉल्व और सॉल्यूशन वाली वीडियो डालता रहता हूँ। तो बिना देरी के चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमें आ जाना है मोबाइल स्क्रीन पर। मोबाइल स्क्रीन पर आ जाने के बाद आपको करना क्या होगा, आपको आ जाना है फाइल वाले ऐप पर। तो फाइल वाले ऐप पर आ जाने के बाद आपको ऑडियो वाले ऑप्शन पर कर देना है क्लिक। क्लिक कर देने के बाद अभी आपको जितना भी आपका डाउनलोड सॉन्ग होगा वो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो आपको अभी करना क्या होगा, आपको आपको कोई सा भी आपका मन पसंदीदा सॉन्ग हो या कोई सा भी साउंड हो, तो उसको वहाँ से ढूंढ लेना है। तो तो मैं अपना मन पसंदीदा सॉन्ग को यहाँ से ढूंढ लेता हूँ। तो देख सकते हो मेरा यहाँ पर आशिक बनाया आपने। तो ये वाला ही वाला सॉन्ग के ऊपर रिंगटोन लगाना है। तो मैं इसके ऊपर कर देता हूँ क्लिक। क्लिक कर देने के बाद अभी मैं ये वाला सॉन्ग को रिंगटोन कैसे लगाऊंगा। तो अभी हमें करना क्या होगा, हमें जो ऊपर में थ्री डॉट का ऑप्शन दिख रहा है तो उसके ऊपर कर देना है क्लिक। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर 3 नंबर ऑप्शन पर सेट एस रिंगटोन ऑप्शन दिख रहा है तो उसके ऊपर कर देना है क्लिक। क्लिक कर देने के बाद हमारा रिंगटोन सेव यानी कि सेट हो गया है। तो ऐसे ही आप लोग अपना मन पसंदीदा सॉन्ग यानी कि रिंगटोन लगा सकते हो। तो आपको अभी कोई भी दोस्त या कोई भी आपको व्यक्ति फ़ोन लगाएगा तो आपको वही वाला सॉन्ग जो आपने रिंगटोन लगाया है, यानी कि जो वाला सेट किया आपने, जो वाला साउंड आपने सेलेक्ट किया और रिंगटोन लगाया, वो वही वाला सॉन्ग आपको अभी सुनाई देगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।